अमेजॉन का लूट डील ऑफर आ चुका है दोस्तों। तो आप देख सकते हो कि बोट के जो स्मार्ट वॉच है आपको सिर्फ 1299 रुपये मिल रही है 81% ऑफ के साथ, जिसका ओरिजिनल प्राइस 6990 रुपये और आपको सिर्फ मात्र 1300 रुपये में मिल रही है स्मार्ट वॉच आपको। आप इसकी क्वालिटी भी देख सकते हो, यहाँ पे आप देख रहे हो पूरी वाटर प्रूफ वॉच है और बहुत सारे इसके अंदर फीचर है। इसको मैंने खुद परचेस किया हुआ, अभी मैंने इसको परचेस किया है, तो आप इसको जाके परचेस करो, आपको 81% ऑफ के साथ मिल रही है। और ये जो ऑफर है लिमिटेड टाइम के लिए, 1 घंटा या आधे घंटे के लिए होता है, ये खत्म हो जाएगा। और इसी तरीके के ऑफर की चीज़ें को देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, मेरा टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हो एंड व्हाट्सअप ग्रुप लिंक भी उसको भी आप जाकर ज्वाइन करो, क्योंकि मैं वहाँ पे आपको अपडेट देता रहूँगा। क्योंकि हर एक मिनट हर एक घंटे पे आपको कोई ना कोई ऑफर की डील आती रहती है अमेजॉन या फ्लिप